हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं विशाल के एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर हम क्या करने वाले, तो आज के इस वीडियो के अंदर हमारे पास है ये अनार। तो हमने कुछ अनार को इस तरह से 4 होल कर दिए है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। इस तरह से कुछ 4 होल कर दिए हैं और अब हम क्या करने वाले हैं, उन 4 होल में यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास कुछ 5 स्काई शॉट है। तो हम इनमें से 4 स्काई शॉट इसके अंदर लगाने वाले हैं और फिर देखने वाले कि किस तरह का रिएक्शन होता है। तो चलो अब इसे फिक्स करते हैं। सो गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर हमने नीचे की तरफ इन सभी को ग्लू गन से पूरी तरह से फिक्स कर दिया है, जैसे कि ये गिर ना जाए। फिर गिरने के बाद वो कहीं पर भी जा सकते हैं, इस वजह से हमने इसे ग्लू गन से फिक्स कर दिया है। तो अब इसे जलाकर देखते हैं कि किस तरह का रिएक्शन हमें देखने को मिलता है। ऑल राइट गाइज, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप अभी किस तरह का रिएक्शन हमें देखने को मिला। यहाँ पर देख सकते हैं आप पूरा अनार जल चुका है और बाकी के स्काई शॉट भी पूरी तरह से जल गए हैं, लेकिन ये एक भी नीचे गिरा नहीं, क्योंकि यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं हमने इसे ग्लूगन से पूरी तरह से चिपकाया था। सो गाइज, अब यहाँ पर देख सकते हैं आप। सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।